Hello and welcome to Unacademy, and this is our channel Cat for MBA. Very good morning to all the learners on Unacademy. Today we are going to have a TISNET test series test 5, and the topic for today's test is books and authors. Okay guys, books and authors par particularly questions puche gaye hai test 2019 mein, 2018 mein, 2017 mein bhi. So books and authors is a very important part for our preparation if you want to target the TISNET 2021. Recently jitne bhi books release hue hai, all the books which are popular, which are very famous, or the authors and the books, ये भी हमें थोड़े बहुत पता होने चाहिए. तो आई हैव इंक्लूडेड दैट क्वेश्चन इन टुडेस टेस्ट आल्सो. तो आई होप एवरीबॉडी इज रेडी फॉर द टेस्ट. वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन ऑल द लर्नर्स ऑन अनअकैडमी. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं. बिफोर वी डू दैट, मेरा नाम ऋषिकेश काटे, एमबीए एलएलबी, 6 प्लस इयर्स ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस, एंड आई हैव टॉट मोर देन 4000 स्टूडेंट्स फॉर वेरियस एंट्रेंस एग्जाम. Guys, I'm also part of this amazing team of Cat for MBA who are ready to enhance your MBA entrance preparation. We have some really good educators जिनके पास 10 साल से भी ज्यादा का experience है in teaching and guiding the students for various entrance exam. So please do check out the courses given by Ritu ma'am, Apurva ma'am and Siddhi ma'am, जो आपको English मतलब VARC के लिए prepare करेंगे, Ronak sir and Akash sir जो आपको quantitative aptitude के लिए prepare करेंगे, and Shyam sir for LR&DI. Of course, I will be here. I will be guiding you for your GK and current affairs section for various entrance exam. Now, हम सब लोगों को already पता है guys कि CAT और SNAP ये जो दो major MBA entrance examination है, इसमें GK और current affairs का section नहीं होता है. However, there are other major MBA entrance exams such as JAT, MAT, CMAT, NMAT, IIFT and TISS, जिसमें GK और current affairs का section होता है, and that plays a very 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 important role in boosting your overall score guys. Good morning Nite, good morning Mandar Bahu, very good morning. तो गाइज जीके सेक्शन को हम बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे मेरे सेशंस में. सो नोबडी विल बी लेफ्ट अलोन. वी विल कॉन्फिडेंटली एड्रेस ऑल द जीके सेक्शंस ऑफ दिस एग्जाम. तो आगे चलते हैं. व्हाट्स द एजेंडा फॉर टुडेज क्लास? द एजेंडा इज हम टेस्ट लेंगे, ट्रैक और प्रोग्रेस जो भी हम पढ़ाई कर रहे हैं टिस्टनेट 2021 के लिए, क्या वो ऑन ट्रैक है. वी आर गोइंग टू ट्रैक दैट थिंग. देन द नेशन वॉन्ट्स टू नो कि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है. इफ नॉट प्लीज गो राइट अहेड एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल, दैट इज अन अकेडमी कैट फॉर एमबीए. मैंने ऑलरेडी बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए गाइज, इंडियन पॉलिटी, इंडियन हिस्ट्री, स्टैटिक जीके, डायनामिक जीके, करंट अफेयर, बिजनेस इश्यूज, फिर पॉलिटिकल इश्यूज, सोशल इश्यूज, इकोनॉमिकल इश्यूज आपके जीडी प्रिपरेशन के लिए. जस्ट गो आउट देयर एंड चेक आउट ऑल द वीडियोज, लाइक देम एंड ऑल्सो शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स, सो दैट आई कैन रीच आउट टू मैक्सिमम एस्पिरेंट्स और उनका प्रिपरेशन भी अच्छा हो सके. हमारा टेलीग्राम चैनल इज Cat for MBA, wherein you can get all the recent updates regarding all the sessions that we do on YouTube as well as on Unacademy. Also guys, this is my personal Telegram channel, Unacademy underscore Rishikesh Kate. You can get all the PDFs of my session on this particular channel. Okay, इस channel पर आपको सारे PDFs मिल जाएंगे मेरे session के. Very good morning Durgesh, welcome to the class. Suprabhat, Chetan, good morning. Hello Nidhi, good morning and welcome to the class. So guys, very important question, why you should go for the Unacademy Plus subscription? The nation wants to know once again, why Unacademy Plus subscription? So let me tell you guys, Unacademy Plus subscription is an enhanced learning experience with high-tech feature, especially brought to you by Unacademy. For example, agar main batau, all the courses, chahe wo QARC, QA ho, VARC ho, LRDI ho, ya phir GK and current affairs ho, iske related exam-specific courses aapko Unacademy Plus platform पर मिल जाएंगे. तो ऑब्वियसली योर प्रिपरेशन एनहांस होने के साथ साथ वो सिंप्लीफाई भी हो जाता है. देन हमारा जो रैंडम इंपल्स होता है कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने का, कोई भी टेस्ट को अटेम्प्ट करने का और खुद को जज करने का, इफ वी डोंट स्कोर गुड कि इस साल तो कैट नहीं होगा, इस साल तो जैट नहीं होगा, इस साल तो टीआईएसएस नहीं होगा, अगले साल इसे अच्छे से पढ़कर हम अटेम्प्ट करेंगे. तो गाइज अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर यू विल हैव अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द क्विजेस, द टेस्ट मटेरियल, मॉक्स टेस्ट, जितने भी प्लस प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा. तो आप अपने प्रिपरेशन को एक बेहतरीन वे में ट्रैक कर सकते हैं. फिर अनअकैडमी का लीडर बोर्ड जो फीचर है, पर्टिकुलरली वन ऑफ माई वेरी फेवरेट फीचर, ये आपको हल्के से कॉम्पिटिशन का एहसास दिलाता है. वेन एवर यू टेक अ क्विज ऑन
the Unacademy Plus platform, your rank is reflected on the leaderboard. This is how you come to know where do you stand in the competition, और फिर accordingly आप अपने strategy को या फिर preparation को mold करके उस competitive edge को maintain कर सकते हो गए। आप देखते हैं कि particularly all the exams today, चाहे वो CAT हो, VA, CAT हो, SNAP हो, ZAT हो, IIFT हो, NMAT हो या फिर CMAT हो, All the exams are highly competitive क्योंकि लाखों बच्चे हर साल इस exams को attempt करते हैं अपना सपना पूरा करने के लिए, तो leaderboard भी आपकी मदद करता है। Then हमारा एक बहुत ही close friend होता है in our preparation, that is doubts। हम basic से लेकर advanced तक की पढ़ाई करते हैं and we come across a lot of doubts and we are not able to address them। तो Unacademy के plus platform के जितने भी educators हैं, they offer you live doubt solving sessions राइट इन द मिडल ऑफ द कोर्स, तो जहां पर आप अपने सारे डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स है गाइस, जैसे यू विल हैव डिटेल्ड रिपोर्ट्स ऑफ योर परफॉर्मेंस, अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द प्लस कंटेंट एनी टाइम एनी वेयर, आप अपने डिस्क्रिप्शन से जैसे चाहो वैसे पढ़ाई कर सकते हो। जैसे मैंने कहा था सब्सक्रिप्शन एक है बट इट कम्स विद अ होल पैकेज, तो हाउ डू यू गो फॉर दिस सब्सक्रिप्शन गाइस? सबसे पहले तो आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप उसे डाउनलोड करना होगा, इंस्टॉल द एप्लीकेशन, start go in the plus course, select your course that is CAT, click on get subscription। जब आप get subscription पर क्लिक करोगे you will see a discount code जो आपको straight away 10% discount दे देगा, that is मेरा नाम रुशी, okay, RUSHI। वैसे तो बहुत सारे subscription plans available है but I will highly recommend you to go for the 1 year subscription plan that goes for 15,750 rupees only। And if you want to start early with your preparation, first year है, second year है आपके graduation का, या third year है आपके engineering का, go for the 2 year subscription plan that goes for 18,900 rupees only। Okay guys, so I want all of you in my plus courses। मैंने बहुत सारे plus courses में अच्छे अच्छे courses cover किए हैं, Indian polity, Indian history, dynamic GK from January to August, अभी recently भी मैं एक course launch करने वाला हूँ, so I want all of you in my plus courses, तो चलिए guys, शुरू करते हैं आज के session को, very good morning Vibhav, welcome to the class guys, Sagar, welcome, so let's crack it guys, test 5 को crack करते हैं, test 5, test series, test 5, that is books and authors, okay, books and authors, is everybody ready, can you guys hear my voice properly, just give me a thumbs up in the comment section aur fir session ko shuru karte hain, are you ready for the first question guys, ready for the first question, yes absolutely, to guys very good morning Vandana, ye raha aapka pehla sawal aapke screen par, who is going to debut with her book titled My Life in Design, My Life in Design, ये बुक कौन ऑथर करने वाला है, एंड इट इज हर डेब्यू बुक, सो इज इट माई फेवरेट प्रियंका चोपड़ा, इज इट गौरी खान, इज इट फराह खान या फिर माधुरी दीक्षित, क्या बोलते हो? मंदार नितेश किधर है, आज लेट हो गया भाऊ को, सो मानसी ने ऑलरेडी कहा कि आंसर इज बी, निधि ने कहा कि आंसर इज बी, चेतन ने कहा कि आंसर इज बी, विभव ने कहा कि बी, नितेश भाव आ गए हैं, स्वागत है आपका इस क्लास में, तो चलो जल्दी जल्दी आंसर दे दो नितेश भाव, विभव ने कहा बी, नितेश ने भी कहा बी, सब लोगों ने आंसर दे दिया गाइस, वंदना वेटिंग फॉर योर आंसर, मंदार भाऊ वेटिंग फॉर योर आंसर, आपका आंसर क्या है? मंदार ने भी कहा बी, वंदना ने भी कहा बी, वंदना का आंसर क्या है? सो गौरी खान इज द करेक्ट आंसर गाइस, गौरी खान विल बी डूइंग हर डेब्यू इन द बुक मार्केट विथ हर फर्स्ट बुक दैट इज माय लाइफ इन डिजाइन, पर्टिकुलरली शी विल बी टॉकिंग अबाउट हर लाइफ एज अ इंटीरियर डिजाइनर फॉर वेरियस एक्सक्विजिट प्रोजेक्ट्स दैट शी हैज डन अक्रॉस द ग्लोब, ओके, बाकी क्वेश्चन गूगली होंगे, खतरनाक एकदम, पहला क्वेश्चन ट्रायल बॉल है शायद, बहुत खतरनाक क्वेश्चन है आज गाइस, देयर आर 35 क्वेश्चंस इन द टेस्ट, ओके, तो नोबडी विल लीव द क्लास बिफोर सॉल्विंग ऑल द 35 क्वेश्चंस, ओके, 35 क्वेश्चंस सॉल्व किए बगैर कोई भी नहीं जाएगा क्लास से, हाय बिंद्रा, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द क्लास, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस,
Who is the author? Okay, who is the author of the book titled End of an Era, India Exits Tibet? और ये रहा मेरा यॉर्कर बॉल. Who is the author of the book titled End of an Era, India Exits Tibet? सागर ने बैट छोड़ दी. सागर ने बोला सर मैं ये बॉल नहीं खेलने वाला. विभव ने भी बोला सर ये खतरनाक यॉर्कर है ऑलरेडी गिवन. अच्छा इजी ओके. मानसी ने भी बोला नहीं पता. वंदना ने कहा बी. थर्टी फाइव क्वेश्चंस गाइस, 35 क्वेश्चंस. इजी टू मॉडरेट टू डिफिकल्ट, ऐसे तीन लेवल पर मैंने रखा है आज का टेस्ट. वंदना, अरे टिस्नेट में नेगेटिव मार्किंग नहीं होता. दिल पर हाथ रखो और बोलो ऑल इज वेल, बोल दो. निधि ने बोला बी, वंदना ने बोला बी, दुर्गेश ने भी कहा पता नहीं. कम ऑन गाइस, बाकी के लोग. सिर्फ मंदार भाव ने बोला सी. हाय राहुल, गुड टू सी यू इन द क्लास. बोलो जय माता दी. बी ओके. एंड द हिस्टोरियन, ओके द हिस्टोरियन हैज रिटन दिस बुक कॉल्ड एंड ऑफ एन एरा एंड बी इज द करेक्ट आंसर गाइज. ओके बी इज द करेक्ट आंसर. क्लाउड अर्पी, ओके क्लाउड अर्पी हु इज एन हिस्टोरियन हैज रिटन दिस बुक कॉल्ड एंड ऑफ एन एरा इंडिया एग्जिट्स टिबेट. ओके इंडिया एग्जिट्स टिबेट. यस यस, तूने भी बी बोला है मंदार. मैंने बोला ना मंदार ने सबसे पहले आंसर किया, नहीं सागर ने सबसे पहले आंसर किया था. ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन. बैट्समैन रेडी? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. नाउ दिस इज इजी, दिस इज इजी. द बुक टाइटल्ड किचन्स ऑफ ग्रैटिट्यूड हैज बीन ऑथर्ड बाय हुम? नाउ दिस इज अ इजी क्वेश्चन गाइस, ये इजी क्वेश्चन है. नितेश ने सबसे पहले बोला कि इट इज सी. मंदार भाव ने बोला कि इट इज सी. विभव ने भी बोला इट इज सी. विभव डोंट वरी, सी मैट के लिए भी एक टेस्ट सीरीज लेकर आऊंगा मैं. आई विल ब्रिंग अ टेस्ट सीरीज फॉर सी मैट ऑल्सो. सी सागर ने बोला सी. चेतन ने भी कहा सी. मानसी ने भी कहा सी. वंदना ने कहा बोला सी. हाँ वंदना ने भी बोला सी. यस यस वंदना ने भी बोला सी. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. एक बार टिस्नेट खत्म हो जाए फिर सीमैट और फिर एनमैट के पीछे लगेंगे अपन. ओके सीमैट और एनमैट दोनों के लिए टेस्ट सीरीज लेकर आऊंगा. अच्छा गुड वाला. सब लोगों ने सी बोला है एंड दैट्स अ करेक्ट आंसर गाइस. किचन्स ऑफ ग्रैटिट्यूड विकास खन्ना, जो फीड इंडिया, ओके फीड इंडिया इनिशिएटिव था उनका, उसके लिए उन्होंने ये बुक लिखा है. He will be talking about his initiative Feed India, feeding the hungry and poor. Okay, feeding the hungry and poor. Okay, चलो next. Who is the author of Till We Win book on COVID-19? Who is the author of Till We Win? नितेश ने बोला A. इजी क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन. अरे वंदना, आप क्वेश्चन के पहले कैसे आंसर कर देते हो? अच्छा नितेश, वंदना ने बोला, नितेश ने नहीं बोला, वंदना ने बोला आंसर ऑप्शन सी. नितेश ने बोला ए. निधि ने बोला ए. मंदार ने बोला ए. मानसी ने बोला ए. चेतन ने बोला ए. सागर ने बोला ए. दुर्गेश ने भी बोला ए. विभव ने बोला पता नहीं. विभव ये पता होना चाहिए, हमने 2 दिन पहले स्पेशल क्लास में इसे किया था. स्पेशल क्लास में ही हमने ये किया है. एंड द करेक्ट आंसर, एंड द करेक्ट आंसर इज, ये मस्त रिविजन है, अब लॉन्ग टर्म याद रहेगा. हाँ एकदम मस्त रिविजन है ये. ए रणदीप गुलेरिया. हु इज रणदीप गुलेरिया गाइस? हु इज रणदीप गुलेरिया? रणदीप गुलेरिया कौन है बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में. ऑल्सो टेल मी द को ऑथर्स ऑफ दिस बुक. इस बुक के को ऑथर्स भी बताओ मुझे. हु आर द को ऑथर्स ऑफ दिस बुक? एम्स. एम्स के क्या है, रेसिडेंट डॉक्टर इन एम्स?
मंदार भाऊ, डॉक्टर ऑफ एम्स, एक वायरोलॉजिस्ट है। हाँ मुझे पता है, आई एम आस्किंग यू द नेम्स ऑफ द ऑथर्स गाइस, नेम्स ऑफ द ऑथर। हाँ, रणदीप गुलेरिया इज द डायरेक्टर ऑफ एम्स। सर्च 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 करके बताओ मुझे। एम्स डायरेक्टर, करेक्ट मंदार भाऊ, रणदीप गुलेरिया इज द एम्स डायरेक्टर। चलो बाकी के दो नाम्स बताओ मुझे, को ऑथर्स। अब जब तक तुम लोग को ऑथर्स नहीं बताओगे, अगला क्वेश्चन नहीं लेकर आऊंगा। हाय सोहम, गुड मॉर्निंग, एंड ए इज द करेक्ट आंसर। यस, और दो लोग हैं। हाँ बाबा मंदार भाऊ, मैं वही पूछ रहा हूं तुम लोगों को, आस्किंग यू दैट। जब तक तुम लोग इसके दो को ऑथर्स नहीं बताओगे, अगला क्वेश्चन ही नहीं शिफ्ट करूंगा मैं। कम ऑन जल्दी बताओ, फास्टेस्ट सुपर फास्ट। एक डॉक्टर है, एक वायरोलॉजिस्ट है, करेक्ट है। आई वांट देयर नेम्स। चंद्रकांत लहारिया, यस चंद्रकांत लहारिया। एंड गगनदीप कांग, हु इज द वायरोलॉजिस्ट, करेक्ट करेक्ट करेक्ट, चंद्रकांत लहारिया एंड गगनदीप कांग। ओके, अब ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि विच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट अ ऑथर ऑफ टिल वी विन। तो आपको रणदीप गुलेरिया तो याद रह गया, चंद्रकांत लहारिया भी याद हो जाएगा और गगनदीप कांग भी याद हो जाएगा। ओके, इस वे में पढ़ाई करते जाओ गाइस। ओके नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द नोवेल द फिक्सर। द फिक्सर के ऑथर कौन है? हु इज द ऑथर ऑफ द नोवेल द फिक्सर। द फिक्सर के ऑथर कौन है? कम ऑन गाइस, राकेश सिन्हा, सिमरन सिंह, महिमा चतुर्वेदी या फिर सुमन दुबे। सागर ने कहा सी, वंदना ने कहा सी, मंदार भाऊ ने कहा डी, नितेश ने कहा ए, चेतन ने कहा सी। कम ऑन मानसी, विभव, वंदना, मिक्स्ड आंसर्स। यस मिक्स्ड आंसर्स, बट मुझे पता है कि सही आंसर कौन सा है। कम ऑन गाइस, हु इज द ऑथर ऑफ द नोवेल ऑफ फिक्सर? मानसी ने कहा ए, मानसी ने कहा ए। विभव, व्हाट इज योर आंसर? विभव आपका आंसर क्या है? विभव ने कहा पता नहीं, निधि ने भी कहा पता नहीं। सोहम, आर यू देयर इन द क्लास? सोहन, सोहम क्या आप क्लास में हैं? डू यू वांट टू आंसर? डू यू वांट टू आंसर? हाय ऋषि, गुड मॉर्निंग। दुर्गेश ने कहा पता नहीं, ऋषि ने कहा ए, एंड द करेक्ट आंसर इज सुमन दुबे गाइस। ओके, द करेक्ट आंसर इज सुमन दुबे। द फिक्सर इज ऑथर्ड बाय सुमन दुबे। ओके, सुमन दुबे, सुमन दुबे इज द करेक्ट आंसर। मंदार भाऊ को सब आंसर्स पता है नितेश, इवन दो ही वॉज अटेंडिंग ऑल द कैट लेक्चर्स, सब करेक्ट आंसर दे रहा है मंदार भाऊ। तीन टेस्ट से देख रहा हूं मैं, तीन टेस्ट। वेरी गुड मंदार भाऊ, गुड गोइंग देयर, गुड गोइंग। चलो गलत हो गए, यस। नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल नाइट ऑफ द रेस्टलेस स्पिरिट्स? वंदना ने कहा ए, वंदना ने सबसे पहले आंसर कर दिया ए। चेतन वैद्य ए, नितेश ने भी कहा ए, मंदार भाऊ ने भी बोला ए, निधि ने कहा ए। मानसी ने भी कहा ए। कम ऑन गाइस, कम ऑन। पिछले क्वेश्चन का आंसर क्या था? सुमन दुबे, नितेश, डी, आंसर ऑप्शन डी।
सुमन दुबे सर, टिस्मैट का जीके पोर्शन का क्या कट ऑफ है? 45 क्वेश्चंस है, 45 क्वेश्चंस टिस्मैट, उसमें नेगेटिव मार्किंग होता है, टिस्मैट में नेगेटिव मार्किंग होता है। टिस्नेट इज 40 क्वेश्चंस, यू शुड बी स्कोरिंग मिनिमम 40% मार्क्स, 40% मार्क्स तो स्कोर करने ही है। यस विभव ने कहा पता नहीं पता नहीं पता नहीं, सब लोग कह रहे हैं पता नहीं। एंड सरप्रीत सिंह नॉट सरबप्रीत सिंह, यस यस यस, करेक्शन हियर, इट्स अ बी गाइज, ओके इट्स अ बी, इट्स नॉट अ पी, ओके इट्स अ बी एंड दिस इज अ करेक्ट आंसर, ओके सरबप्रीत सिंह, ओके सरप्रीत सिंह इज द करेक्ट आंसर। नाइटलेस नाइट ऑफ द रेस्टलेस स्पिरिट्स, द टेल्स ऑफ 1984, आई गेस द बुक विल बी अ जेम टू रीड, डेफिनेटली डेफिनेटली, कंपेयर विथ अदर कैंडिडेट्स, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड द बैटल ऑफ बिलोंगिंग? द बैटल ऑफ बिलोंगिंग किसने लिखा है? शशि थरूर, अरुंधति रॉय, किरण देसाई, नन ऑफ द अबाउ। चेतन ने कहा ए, मंदार ने कहा ए, ऋषि ने कहा ए, नहीं ऋषि ने कहा सी, मानसी ने कहा ए, विभव ने भी कहा ए, सागर ने कहा मालूम नहीं। चलो कम ऑन, टिल्टी मे आई नो योर नेम प्लीज, टिल्टी मे आई नो योर रियल नेम? नीतेश ने कहा ए, निधि ने कहा ए, वंदना ने कहा ए, यस गाइस, कौन रह गया आंसर करने के लिए? सब लोगों ने आंसर कर दिया, एवरीबडी आंसर्ड। सोहम आर यू देयर इन द क्लास? सोहम मे आई हैव योर आंसर? एंड शशि थरूर इज द करेक्ट आंसर गाइस, ओके शशि थरूर इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड द बैटल ऑफ बिलोंगिंग, ओके द बैटल ऑफ बिलोंगिंग। नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड ऑन द ट्रेल ऑफ बुद्धा अ जर्नी टू द ईस्ट? हाय पूजा, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द क्लास। हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड ऑन द ट्रेल ऑफ बुद्धा अ जर्नी टू द ईस्ट? नितेश ने कहा ए, निधि ने कहा ए, वंदना ने कहा ए, चेतन ने कहा ए, मानसी ने भी कहा ए, मंदार भाव ने भी कहा ए, कम ऑन गाइस, विभव ने कहा पता नहीं, पूजा ने कहा ए, एंड द करेक्ट आंसर इज, ओके करेक्ट आंसर इज ए गाइस, दीपांकर एरॉन इज द ऑथर ऑफ द बुक ऑन द ट्रेल ऑफ बुद्धा अ जर्नी टू द ईस्ट, ओके वैदही, हाय वैदही, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू द क्लास। नेक्स्ट, द बुक, ओके द बुक इफ इट ब्लीड्स पब्लिश्ड बाय द हैचेट इंडिया इज ऑथर्ड बाय हूम? इफ इट ब्लीड्स पब्लिश्ड बाय हैचेट इंडिया इज ऑथर्ड बाय हूम? सर आप दुर्जॉय दत्ता के बुक्स पढ़ो, ही हैज सम ग्रेट इंडियन लव स्टोरीज, ओके। आई एम फॉन्ड ऑफ खुशवंत सिंह, आई एम वेरी मच फॉन्ड ऑफ खुशवंत सिंह, उनके बुक्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। इस वैदही ने कहा ए, नितेश ने कहा मे बी डी, विभव ने कहा पता नहीं, मंदार ने कहा ए, निधि ने भी कहा ए, निधि ने कहा ए, सागर ने कहा पता नहीं, राहुल ने कहा बी, विजेता व्हाट इज योर आंसर? पूजा ने कहा पता नहीं, एंड गाइस विजेता डू यू वांट टू आंसर? चेतन ने भी कहा पता नहीं, ओके दुर्गेश आर यू स्टिल देयर इन द क्लास? दुर्गेश दुर्गेश आप क्लास में हो?
And Stephen King's is the correct answer, guys. Okay, Stephen King's is the correct answer. If It Bleeds, published by Hatchet India. Okay, acha, no problem. Chalo, next. Who authored the book titled Mahavir, the Soldier Who Never Died, depicting Indo-Chinese Battle of Nuranang in 1962? Who authored this book? Mahavir, the Soldier Who Never Died, depicting Indo-Chinese Battle of Nuranang in 1962. Mansi ne kaha C, Vandana ne kaha C, Mandar ne kaha C, Nidhi ne kaha C, Nitesh ne kaha B, Pooja ne kaha C, Vibhav ne kaha pata nahi, Vibhav said don't know, Sagar ne kaha C. Okay, fantastic. चलो चेतन, दुर्गेश, वैदही, चेतन ने भी कहा सी, दुर्गेश, वैदवी, वैदही, विजेता, आर यू गाइज देयर? मे आई हैव योर आंसर्स? And C is the correct answer, guys. Okay, C is the correct answer. A.K. Shri Kumar and Rupa Shri Kumar. Okay. These two people have authored the book Mahavir, the Soldier Never Died, depicting the Indo-Chinese Battle of Nuranang in 1862. Okay. Chalo, next. A book titled Siyasat Mein Sadasyata, released by Bihar Chief Minister Nitesh Kumar, is based on the life journey of whom? Is based on the life journey of whom, guys? Kiske life journey par ye book likhi hai? Siyasat mein sadasyata. Mansi ne kaha C. Sagar ne kaha C. Vandana ne bhi kaha C. बाकी लोगों का क्या आंसर है गाइज? निधि, दुर्गेश, विभव, चेतन. विभव ने कहा पता नहीं. ओके, चेतन ने भी कहा पता नहीं. दुर्गेश ने भी कहा पता नहीं. कम ऑन गाइज, अटेम्प्ट करो. सी में भी अटेम्प्ट इट. टिस्नेट में कोई नेगेटिव मार्क नहीं होता. अटेम्प्ट इट. गलत तो गलत. मंदार, व्हाट इज योर आंसर? Mandar, are you there in the class? Your answer. Vaidehi, are you there in the class? And the correct answer is, meri taraf se aap laga do. Rahul ne bhi kaha C. Aisa thodi na hota hai. You cannot tell captain to play all your games, na? Don't know, sir, don't know. Okay. The correct answer is C, guys. Vijay Chaudhary. Okay, Vijay Chaudhary. बिहार असेंबली स्पीकर. ओके, विजय चौधरी जो बिहार असेंबली के स्पीकर थे, इनके ऊपर ये बुक लिखी गई है नीतीश कुमार ने. द नेम इज सियासत में सदस्यता. ओके, सियासत में सदस्यता, बिहार असेंबली स्पीकर. नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बायोग्राफी ऑफ इंडिया यंगेस्ट बास्केटबॉल कैप्टन विशेष भृगुवंशी, टाइटल विशेष कोट टू विन? टिस वालों को भी ऐसे ही बोलेगा. नितेश तो टिस दे ही नहीं रहा है ना. नितेश विल नॉट बी गिविंग टिस. वंदना ने कहा ए, मानसी ने कहा ए, सागर ने कहा ए, निधि ने कहा ए, विभव ने कहा ए. Come on, guys, come on. बाकी लोग, मंदार ने बोला पता नहीं, चेतन ने कहा ए, पूजा ने कहा ए.
एंड ए इज द करेक्ट आंसर गाइस. ओके, निरुपमा यादव हु इज ऑल्सो अ स्पोर्ट्स पर्सन टर्न्ड राइटर. ओके, स्पोर्ट्स पर्सन टर्न्ड राइटर, शी हैज रिटन दिस बुक कॉल्ड विशेष कोड टू विन. ओके, कल के जीडी में मानसी मेंशन सम रियली ग्रेट पॉइंट्स, सुबह रिकॉर्डिंग्स देखे, थैंक यू फॉर योर फीडबैक सर. और मैंने भी तो कल पार्टिसिपेट किया था ना, मैंने कैसे परफॉर्म किया? आई लाइक योर चैलेंजेस वाला पॉइंट, योर चैलेंजेस पॉइंट वॉज रियली गुड. जनरली नोबडी स्पीक्स ऑन दैट एस्पेक्ट. नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक ग्रीन लाइट्स? ग्रीन लाइट्स गोइंग टू बी पब्लिश्ड इन अक्टूबर 2020. Harper Lee, Mark Twain, Matthew McConaughey, Nustarada Bhau. Harper Lee, Mark Twain, Matthew McConaughey, John Steinbeck. Who is the author of the book Green Light? Green Light ke author kaun hai? अरे पर important है, इसमें कितने क्वेश्चंस पूछे हैं बुक्स के ऊपर? बुक्स के ऊपर बहुत क्वेश्चन पूछे हैं टिस में, हर साल पूछे गए हैं, हर साल. होपफुली वी ऑल गेट नेटवर्क नेक्स्ट टाइम, इट वुड बी मोर इंटरेस्टिंग. यस, अब डायरेक्ट कैट के बाद योर जीडी विल डायरेक्टली बी आफ्टर 29th. नाउ 29th के बाद ही जीडी होगा आफ्टर कैट. हाँ सर, सीए लेके आओ सितंबर अक्टूबर का. नहीं, आज का टॉपिक बुक्स एंड ऑथर्स है और बुक्स एंड ऑथर्स ही करेंगे, क्योंकि सब लोग अभी कैट में बिजी हो जाएंगे. एवरीबडी विल बी बिजी इन कैट, नोबडी इज गोइंग टू कम फॉर जीडीज. सर सरप्राइज जीडी ले लो एक बार. द करेक्ट आंसर इज मैथ्यू मैकॉने गाइस. ओके, मैथ्यू मैकॉने द ऑस्कर विनर. ओके, द ऑस्कर विनर, 50-year-old राइटर, उन्होंने ये लिखा है बुक ग्रीन लाइट्स. ओके, ग्रीन लाइट्स. नेक्स्ट, बुक टाइटल्ड कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग इज बेस्ड ऑन हुम? कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग इज बेस्ड ऑन हुम गाइस? रामनाथ कोविंद, एम वेंकैया नायडू, निर्मला सीतारमन, नितिन गडकरी. नितेश ने कहा डी, वंदना ने कहा डी, मानसी ने कहा बी, विभव ने कहा डी, सागर ने कहा बी, निधि ने कहा बी, मंदार ने कहा बी, पूजा मोहंती ने कहा डी. कमॉन चेतन, दुर्गेश, राहुल, व्हाट आर योर आंसर्स? कमॉन गाइस. बुक टाइटल्ड कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग इज बेस्ड ऑन हुम? चेतन ने कहा डी, दुर्गेश ने भी कहा डी, एंड गाइज द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ओके, एम वेंकैया नायडू इज द करेक्ट आंसर. ओके, रोहित ने कहा पता नहीं, एम वेंकैया नायडू इज द करेक्ट आंसर गाइज. ओके, इज द करेक्ट आंसर एम वेंकैया नायडू. कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग इज बेस्ड ऑन वेंकैया नायडू. राहुल ने कहा डी. ओके, नेक्स्ट, बी इज द करेक्ट आंसर गाइस. नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द न्यू बुक आवर ओनली होम अ क्लाइमेट अपील टू द वर्ल्ड गोइंग टू बी रिलीज इन नवंबर 2020? ए बी सी डी में आंसर दो. मानसी ए बी सी डी में आंसर दो. नितेश ने कहा बी, वंदना ने कहा बी, सागर ने कहा सी, विभव ने कहा सी, इजी था. यस, बिकॉज ऑफ द टाइटल ऑफ द बुक इट इज वेरी इजी टू टेल. पूजा ने कहा बी, रोहित ने कहा बी, निधि ने कहा बी, चेतन ने भी कहा बी, मंदार ने भी कहा बी. ओके गाइस, ओके, मंदर ने भी कहा बी, एंड द करेक्ट आंसर इज बी गाइस, दलाई लामा. ओके,
Dalai Lama along with a German writer. Okay, along with a German writer, Franz Alt. Okay, GK cat tak rose hogi. Yes. जर्मन फ्रांस हल्ट. ओके, जर्मन फ्रांस हल्ट के साथ दलाई लामा ये बुक लिखने वाले हैं एंड इट इज सेट टू बी रिलीज्ड इन नवंबर. ओके, क्लासेस मेरी रोज होंगी रोहित, छुट्टी नहीं, बिल्कुल भी छुट्टी नहीं होगी क्लास को, रोज ही क्लासेस होंगी एक्सेप्ट फॉर संडे. ओके, सिर्फ संडे को, बट संडे को वैसे भी हम जीडी करते ही है, वी डू जीडीज ऑन संडे. गाइज, वेनसडे 7 PM का जो सेशन है, सब लोग उस सेशन को प्लीज आइए. 7 PM इट विल बी डन बाय मिस्टर करण शाह. ओके, करण शाह इज द स्पीकर. ही विल गिव यू अ वेरी गुड इनसाइट ऑफ हाउ यू हैव टू परस्यू योर MBA. हु इज एन MBA फ्रॉम हार्वर्ड बिजनेस स्कूल. ओके, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल 2016 पास आउट. सो प्लीज डू कम फॉर दैट सेशन गाइज, उस सेशन को प्लीज आइए. वेनसडे 7 PM ऑन कैट फॉर MBA. ओके, नेक्स्ट, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड कोरोना कविता कल रिपब्लिक डे 2020 एंड द स्पीकर स्पीक्स द गवर्नर रिलीज्ड इन ऑगस्ट 2020. ओके, रिलीज्ड इन ऑगस्ट 2020. हु हैज रिटर्न दिस बुक कोरोना कविता कल Republic Day 2020 and thus speak the governor. मानसी ने कहा, पता नहीं सर, ये टेस्ट सीरीज अनअकैडमी पे नहीं हो सकती, वहां पे पोल है, दैट्स व्हाई. करेंगे, वी विल डू दैट टेस्ट सीरीज ऑन अनअकैडमी आल्सो. ओके, अनअकैडमी दिसंबर के फर्स्ट वीक में करेंगे हम लोग विद अपडेटेड क्वेश्चंस. दिसंबर के फर्स्ट वीक में ये टेस्ट सीरीज अनअकैडमी पर करेंगे विद सम अपडेटेड क्वेश्चंस. ओके, अपडेटेड क्वेश्चंस पर करेंगे हम लोग. नितेश ने कहा डी, मानसी ने कहा सी, वंदना ने कहा डी, विभव ने कहा पता नहीं, मंदार ने कहा ए, पूजा ने कहा डी, मंदार ने कहा डी. एंड गाइज, द करेक्ट आंसर इज डी. ओके, डी, PS श्रीधरन पिल्लई, हु इज अ गवर्नर. ओके, जो एक गवर्नर है, कौन से स्टेट के है कोई बता सकता है? एनीबडी टेल मी, PS श्रीधरन पिल्लई कौन से स्टेट के गवर्नर है? PS श्रीधरन पिल्लई कौन से स्टेट के गवर्नर है गाइस? एनीबडी बताओ, कैन एनीबडी टेल मी? मिजोरम, करेक्ट आंसर, मिजोरम के गवर्नर है, एब्सोल्युटली करेक्ट, वेरी गुड, वेरी गुड. नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड अमेजिंग अयोध्या? अमेजिंग अयोध्या किसने लिखा है? हु इज द ऑथर ऑफ द बुक अमेजिंग अयोध्या? संजना शुक्ला, प्रीति देसाई, नीना राय या फिर कमिनी खाना? मानसी ने कहा सी, कमिनी खन्ना होना चाहिए यहां पर. ओके, कमिनी खन्ना, कामिनी, कमिनी नहीं, कामिनी. सो मानसी ने कहा सी, वंदना ने कहा सी, नितेश ने कहा पता नहीं, विभव ने भी कहा पता नहीं. कामिनी, कामिनी, यस. पूजा ने कहा सी, पूजा ने भी कहा सी. ओके, कम ऑन गाइस, और क्या है? सो नीना राय इज द करेक्ट आंसर गाइस. ओके, शी विल बी गिविंग आउट द ऑथेंटिक स्टोरी of the city. Okay, authentic. Authentic stories of Ayodhya. Okay, Ram और Sita के जो भी stories है वो बताएंगी इस particular book में. That is amazing Ayodhya. Next, who is the author of the book titled Raw, a history of India's covert operations?
हिस्ट्री ऑफ इंडिया कोवर्ट ऑपरेशन रॉक किसने लिखा है? मंदार ने कहा ए, मानसी ने कहा ए, वंदना ने भी कहा ए। वंदना ने कहा बी, नितेश ने कहा बी, विभव ने कहा ए, पूजा ने कहा ए। कम ऑन गाइस, कम ऑन बाकी के लोग। दुर्गेश, राहुल, चेतन, आर यू गाइस देयर इन द क्लास? आर यू गाइस देयर इन द क्लास? आपका आंसर क्या है? हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड रॉ, हिस्ट्री ऑफ इंडिया कोवर्ट ऑपरेशंस? यतीश यादव। ओके, ए इज द करेक्ट आंसर। यतीश यादव इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड हु पेंटेड माई लस्ट रेड? हु पेंटेड माई लस्ट रेड किसने लिखा है? शिव नदार, वीरा स्वामी पिल्लई, श्री अय्यर या फिर मुथु नायडू? मानसी ने कहा सी। हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड हु पेंटेड माई लस्ट रेड? मंदार ने कहा सी, विभव ने कहा सी, पता नहीं, वंदना ने भी कहा सी। कम ऑन नितेश, पूजा ने कहा पता नहीं। नितेश, आर यू देयर इन द क्लास? राहुल, दुर्गेश, चेतन, एवरीबडी गाइस, व्हाट आर योर आंसर्स? हु पेंटेड माई लस्ट रेड? सर ये सितंबर अगस्त के क्वेश्चंस है। यस यस यस, एंड इट्स द करेक्ट आंसर इज श्री अय्यर। ओके, द करेक्ट आंसर इज श्री अय्यर, एंड दिस बुक टॉक्स अबाउट बॉलीवुड मीट्स क्रिकेट या फिर मीट्स क्रिकेट एंड मीट्स पॉलिटिशियंस। सो द इंटरकनेक्टिविटी बिटवीन बॉलीवुड क्रिकेट एंड पॉलिटिशियंस। ओके, यस, श्री अय्यर, श्री अय्यर इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, हु इज नॉट वन ऑफ द ऑथर्स ऑफ द बुक टाइटल दिल्ली रायट्स 2020 द अनटोल्ड स्टोरी? हु इज नॉट पूछा गया है, हु इज नॉट, हु इज नॉट वन ऑफ द ऑथर्स ऑफ द बुक टाइटल दिल्ली रायट्स 2020 द अनटोल्ड स्टोरी? हु इज नॉट वन ऑफ द ऑथर्स पूछा गया है। ए शायद, वंदना ने कहा ए, मंदार ने कहा ए, हु इज नॉट? राधिका शर्मा, मोनिका अरोरा, सोनाली चितलकर, प्रेरणा मल्होत्रा? ए ए ए, मानसी ने सिर्फ कहा डी, तुक्का ने कहा ए, एंड ए इज द करेक्ट आंसर। ओके, ए इज द करेक्ट आंसर, राधिका शर्मा। ओके, राधिका शर्मा इज ओनली नॉट द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड, बाकी एडवोकेट मोनिका, ओके, एडवोकेट मोनिका अरोरा, शी इज अ को ऑथर, एंड सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा, दीज आर प्रोफेसर्स। ओके, प्रोफेसर्स इन दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स है ये दोनों, तो इन तीनों ने को ऑथर किया है इस बुक को, मोनिका अरोरा, सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा मल्होत्रा, दिल्ली रायट्स 2020 द अनटोल्ड स्टोरी। ओके, नेक्स्ट, हु इज द ऑथर? ओके, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक टाइटल्ड वन अरेंज्ड मर्डर? वन अरेंज्ड मर्डर, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक वन अरेंज्ड मर्डर? राहुल ने कहा ए, मानसी ने कहा ए, विभव ने कहा ए, मंदार ने कहा ए, वंदना ने भी कहा ए। नितेश, ये तेरा फेवरेट राइटर है नितेश, कैसा, ऐसा कैसा होगा, इज योर फेवरेट राइटर? पूजा ने कहा ए। यस यस यस, सीम्स लाइक अरेंज मैरिज टू मी,
one arranged marriage. One arranged murder, one arranged marriage. यहाँ दो लोगों का नाम है फिर. चेतन भगत से तो पता चलता ही है. चेतन भगत इज द करेक्ट आंसर गाइस. ओके, चेतन भगत इज द करेक्ट आंसर. चेतन भगत इज द करेक्ट आंसर. ओके, नेक्स्ट. हु हैज रिटन अ न्यू कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज, ग्रैंड पेरेंट्स, बैग्स ऑफ स्टोरीज? सुधा मूर्ति, किरण देसाई, अनिता नायर, झुंपा लहरी. हु हैज रिटन अ न्यू कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज, ग्रैंड पेरेंट्स, बैग ऑफ स्टोरीज? मानसी ने कहा ए, नितेश ने कहा डी, वंदना ने कहा ए, मंदार ने कहा ए. नितेश तू एक चीज ऑब्जर्व कर रहा है क्या? मंदार बहु हार्डली कोई एक क्वेश्चन रॉन्ग कर रहा है, हार्डली. बाकी सब परफेक्ट आंसर कर रहे हैं मंदार बहु. कैसा पढ़ाई करते हैं देख मंदार बहु, एक नंबर सब. पूजा ने कहा ए, राहुल ने भी कहा ए, दुर्गेश, विभव, चेतन, व्हाट आर योर आंसर गाइस? दुर्गेश, विभव, चेतन. विभव ने कहा पता नहीं. ओके, विभव सेड डोंट नो. अच्छा, क्या बात है, एक नंबर, गुड टू नो. एंड द करेक्ट आंसर इज सुधा मूर्ति. ओके, सुधा मूर्ति 70th बर्थडे. ओके, 70th बर्थडे पर उन्होंने ये बुक को रिलीज की है. That is Grandparents, A Bag of Stories. Okay? हाँ, देख देख कैसे inside news दे रहा है, कैसे insights दे रहा है हम लोगों को अलग अलग books के. मुझे भी कितने books recommend किया अभी तक मंदार भाव ने. Who has authored the book Full Spectrum, India's War 1972 to 2020? किसने लिखा है? वंदना ने कहा सी. मंदार ने कहा डी. हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड फुल स्पेक्ट्रम, इंडियाज वॉर्स 1972-2020, इंडिया का वॉर? मानसी ने कहा डी. मानसी ने कहा डी. पूजा ने कहा डी. पूजा ने कहा डी. एंड डी इज द करेक्ट आंसर गाइस. ओके, डी इज द करेक्ट आंसर. अर्जुन सुब्रमण्यम, हु इज एन रिटायर्ड एयर मार्शल. ओके, रिटायर्ड वॉइस एयर मार्शल. ही हैज रिटन द बुक फुल स्पेक्ट्रम, इंडिया वॉर 1972 to 2020. ओके, नेक्स्ट. हु हैज रिटन द बुक टाइटल्ड अ बेंड इन टाइम, राइटिंग्स बाय चिल्ड्रन ऑन द कोविड-19 पैंडमिक? अ बेंड इन टाइम, राइटिंग्स बाय चिल्ड्रन ऑन द कोविड-19 पैंडमिक किसने लिखा है? मंदार ने कहा सी. मंदार ने कहा सी. वंदना ने कहा सी. गाइस कम ऑन, जल्दी जल्दी आंसर दो. वंदना ने कहा सी. विभव ने कहा बी. पूजा ने कहा सी. राहुल ने कहा बी. मनसी ने कहा सी. And it's a correct answer, guys. Okay? C is the correct answer. Bijal Vajrajani is the correct answer. Next. What is the title of the book authored by Pope Francis, scheduled to be released in December? Pope Francis ke book ka naam kya hai? The Book of Joy, Let Us Dream, The Art of Happiness, ya fir Essential Teachings? बी. मानसी ने कहा बी. विभव ने कहा ए. विभव ने कहा ए. चेतन ने कहा सी.
Hi Chetan, welcome back to the class. Come on, guys. मंदार ने बोला पता नहीं, पूजा ने कहा बी, राहुल ने कहा बी, मंदार भी कह रहा है बी में भी. नितेश, वेर आर यू लॉस्ट? आर यू देयर इन द क्लास नितेश? एंड द करेक्ट आंसर इज बी गाइस. लेट अस ड्रीम. ओके, लेट अस ड्रीम इज द करेक्ट आंसर. ओके, नेक्स्ट. हु हैज ऑथर्ड? मैं तभी आंसर करूंगा जब मुझे पता होगा. ओके, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, अ लाइफ लॉन्ग लव अफेयर विद द मोस्ट सटल एंड सोफिस्टिकेटेड नो गेम नोन टू मैनकाइंड? कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, अ लाइफ लॉन्ग लव अफेयर विद द मोस्ट सटल एंड सोफिस्टिकेटेड गेम नोन टू मैनकाइंड, किसने लिखा है? बिपिन चंद्रा, योगेंद्र यादव, रामचंद्र गुहा एंड माधव गाडगिल? मंदार ने कहा सी, वंदना ने कहा सी, विभव ने कहा सी, मानसी ने कहा बी, वंदना ने कहा गुहा जी. ओके, हाँ चेतन ने कहा सी. सी में भी? कम ऑन बाकी के लोग. दुर्गेश, आर यू देयर इन द क्लास? एंड सी इज द करेक्ट आंसर गाइस, रामचंद्र गुहा. ओके, रामचंद्र गुहा इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट. हु ऑथर्ड हिज फर्स्ट चिल्ड्रंस बुक द वन एंड ओनली स्पार्केला? हु हैज ऑथर्ड हिज फर्स्ट चिल्ड्रन बुक द वन एंड ओनली स्पार्केला? ये मैंने मेरे क्लास में कवर किया है. आई हैव कवर्ड दिस इन क्लास. स्टीव काजी, चैनिंग टैटम, जोहान हिल, डेव फ्रांको. वंदना को पता नहीं है, वंदना डजंट नो. बट मे बी बी. ओके, चलो बाकी के लोग. मानसी, दुर्गेश, विभव, चेतन, पूजा, क्या है आंसर आपका? स्टीव कैजी, चैनिंग टैटम, जोहन हिल या फिर डेव फ्रांको? राहुल ने कहा बी. ओके, द वन एंड ओनली स्पार्केला. द जीआई जो एक्टर चैनिंग टैटम, चैनिंग टैटम, द जीआई जो एंड स्टेप अप वन एक्टर चैनिंग टैटम इज द करेक्ट आंसर, इज द करेक्ट आंसर. बी इज द करेक्ट आंसर गाइस. ओके, बी इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट. हु इज द ऑथर ऑफ चिल्ड्रंस बुक टाइटल द बिग थॉट्स ऑफ लिटिल लव? द बिग थॉट्स ऑफ लिटिल लव, नितेश का फेवरेट आदमी का बुक है ये. हु इज द ऑथर ऑफ द चिल्ड्रंस टाइटल द बिग थॉट्स ऑफ लिटिल लव? मानसी ने कहा डी, विभव ने कहा डी, वंदना ने कहा डी, चेतन ने कहा डी, डी. ये बुक नहीं भूलने वाले. हाँ, अरे नितेश, इसका तो आंसर पता होगा ना तुझे? बता कमेंट सेक्शन में, टेल मी. चला गया लगता नितेश भाऊ बोर होकर. डी इज द करेक्ट आंसर गाइस, डी इज द करेक्ट आंसर. करण जौहर, करण जौहर ने लिखी है द बिग थॉट्स ऑफ लिटिल लव. नेक्स्ट. अ बुक टाइटल्ड क्रिकेट ड्रोना इज बेस्ड ऑन द लाइफ ऑफ विच कोच? अ बुक टाइटल्ड क्रिकेट ड्रोना इज बेस्ड ऑन द लाइफ ऑफ विच कोच? बिशन सिंह बेदी, वासुदेव जगन्नाथ परांजपे, अंशुमन गायकवाड़ या फिर रमाकांत आचरेकर? डी बी डी के. चलो
पता नहीं पता नहीं पता नहीं। ओके डी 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 ओके सब लोग कह रहे हैं डी। ओके डी डी ऑलराइट बट द करेक्ट आंसर इज बी गाइस, वासुदेव जगन्नाथ परांजपे, हु इज द फादर ऑफ जतिन परांजपे, फॉर्मर क्रिकेटर जतिन परांजपे, हु इज करंटली द सिलेक्टर फॉर इंडियन क्रिकेट टीम। उनके पापा जी थे ये, वासुदेव जगन्नाथ परांजपे। मुझे लगा ही रमाकांत आचरेकर का नाम सुना तो सब लोग डी ही कहेंगे। ओके बट इट इज वासुदेव जगन्नाथ परांजपे। ऑलराइट नेक्स्ट, बुक टाइटल्ड ब्रेकिंग द ककून एट 40 हैज बीन ऑथर्ड बाय हुम। बुक टाइटल ब्रेकिंग द ककून एट 40 हैज बीन ऑथर्ड बाय हुम। मानसी ने कहा डी। मानसी ने कहा डी, वंदना ने कहा मंदार ने कहा सी, वंदना ने कहा डी, विभव ने कहा पता नहीं, राहुल ने कहा सी। कम ऑन गाइस कम ऑन। पूजा ने कहा डी। नितेश डू यू नो द आंसर। चेतन ने कहा डी। ओके बट द करेक्ट आंसर इज सी गाइस, राधा नायर। ओके राधा नायर सी, राधा नायर जी ने इस बुक को लिखा है, नॉट अनिता बख्शी। ब्रेकिंग द ककून एट 40। नेक्स्ट लास्ट 5 क्वेश्चंस गाइस, स्टे विद मी, लास्ट 5 क्वेश्चंस फॉर द डे, प्लीज स्टे विद मी। हु इज द ऑथर ऑफ द बुक माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ। हु इज द ऑथर ऑफ द बुक माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ, किसने लिखा है? दिस इज नॉट अ रिसेंट। नेक्स्ट 5 क्वेश्चंस आर नॉट बेस्ड ऑन करंट अफेयर्स गाइस, रीसेंट बुक्स नहीं है, पॉपुलर बुक्स के ऊपर क्वेश्चन है। रजत ने कहा ए, मंदार ने कहा ए, दुर्गेश ने कहा ए, विभव ने कहा ए, चेतन ने कहा ए, वंदना ने कहा ए, पूजा ने कहा महात्मा गांधी। एंड गाइस दैट्स अ करेक्ट आंसर। ओके महात्मा गांधी इज अ करेक्ट आंसर। ओके महात्मा गांधी इज अ करेक्ट आंसर। गाइज मे आई प्लीज रिक्वेस्ट यू, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर आपको मेरे सेशंस अच्छे लगते हैं, प्लीज लाइक द वीडियो, शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों को भी मेरे क्लास में बुलाओ ताकि वो लोग भी आपके साथ टिस्ट में जा सके और आपके दोस्ती को आप बरकरार रख सको। चलो नेक्स्ट, हु बुक्ड द बुक नेम्ड 3 डेकेड्स इन पार्लियामेंट इज अ कलेक्शन ऑफ द स्पीचेस ऑफ 3 decades in Parliament is a collection of the speeches of Atal ji, Vajpayee, Lal Krishna Advani, Pranab Mukherjee, Narendra Modi. I don't know why we think of Mahatma Gandhi. Second person who comes in mind is Nelson Mandela. A or B? Okay. The book named 3 decades in Parliament. A नहीं तो B है। विभव ने कहा बी, चेतन ने कहा बी, वंदना ने कहा ए। एक सिंपल ट्रिक है इसमें, ये 4 ऑप्शंस में से यू शुड बी नोइंग कि 30 इयर्स, 30 इयर्स पार्लियामेंट में कौन था, हु वॉज देयर इन पार्लियामेंट फॉर 30 इयर्स। एंड देर इज ओनली वन आंसर टू दिस, इट्स ए अटल बिहारी वाजपेयी जी, राइट फ्रॉम द टाइम ऑफ नेहरू। ओके पंडित नेहरू के टाइम से अटल बिहारी वाजपेयी जी पार्लियामेंट में है, जयप्रकाश नारायण, इंदिरा गांधी, अटल
अटल बिहारी वाजपेयी, नेहरू, ये सब लोग तब से पार्लियामेंट में है. तो दिस वाज अ वेरी ऑब्वियस आंसर, दैट वाज अटल बिहारी वाजपेयी. लाल कृष्ण आडवाणी वाज नॉट देयर फॉर दैट लॉन्ग इन पार्लियामेंट. चलो नेक्स्ट. द क्रिएटर ऑफ शेरलॉक होम्स वाज, शेरलॉक होम्स किसने लिखा है? द क्रिएटर ऑफ शेरलॉक होम्स, द क्रिएटर ऑफ शेरलॉक होम्स कौन है गाइस? पूजा ने कहा, मंदार ने कहा ए. यस, आई हैव सीन कम्बरबैक, माय फेवरेट सीरीज एंड मूवी टू. यस, रॉबर्ट डाउनी जूनियर एंड कम्बरबैक. ए ए ए सब लोग कहते हैं ए. ओके गाइस, ओके. द क्रिएटर ऑफ शेरलॉक होम्स वाज, मूवी से ज्यादा सीरीज जबरदस्त है. यस, एक नंबर. आई स्टार्टेड ऑफ विद ब्रेकिंग बैड, मैंने वापस ब्रेकिंग बैड देखना शुरू कर दिया. अभी पीकी ब्लाइंडर्स क्लिफ हैंगर पर बंद हो गया ना, तो आई स्टार्टेड ऑफ विद पीकी, ये ब्रेकिंग बैड 20 मिनट्स देख पाया कल. ओनली 20 मिनट्स, आई कुड सी ओनली फॉर 20 मिनट्स यस्टरडे. बीबीसी वाला सीरीज मस्त है. ओके, आर्थर कोनन डॉयल इज द करेक्ट आंसर गाइज. ओके, आर्थर कोनन डॉयल इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक फ्रीडम बिहाइंड बार्स? हु इज द ऑथर ऑफ द बुक फ्रीडम बिहाइंड बार्स? ए हाइजनबर्ग, इधर है, इधर. हाइजनबर्ग इज ऑलवेज हियर. हु इज द ऑथर ऑफ द बुक फ्रीडम बिहाइंड बार? किरण बेदी, जवाहरलाल नेहरू, नेल्सन मंडेला या फिर शहीद भगत सिंह? नितेश ने कहा डी, वंदना ने कहा डी, विभव ने कहा ए, मंदार ने कहा ए, विभव ने कहा डी, मंदार ने कहा ए, दुर्गेश ने कहा डी. देखता हूं मैं, शेरलॉक भी देखूंगा, नॉट टू वरी. ए चेतन ने कहा ए, राहुल ने कहा ए. मुझे लगा ही गाइस तुम लोग ये गलती कर बैठोगे. फ्रीडम बिहाइंड बार्स इज रिटन बाय किरण बेदी, नॉट बाय शहीद भगत सिंह. शहीद भगत सिंह जी ने नहीं लिखा है ये बुक. मुझे लगा ही, जानबूझकर मैंने ये ऑप्शन में डाला था, तो टू सी वेदर तुम क्या करते हो. कम ऑन गाइस, किरण बेदी इज द करेक्ट आंसर. ओके चलो नेक्स्ट, लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे गाइज. ओके, लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे, लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे. बचपन की फेवरेट बुक है मेरी, दैट इज द बुक गुलिवर्स ट्रेवल वॉज रिटन बाय. गुलिवर्स ट्रेवल, लिलीपुट स्टोरी, लिलीपुट स्टोरीज, बहुत बहुत, वन ऑफ माई वेरी फेवरेट बुक्स, मेरे बचपन से फेवरेट बुक है द गुलिवर्स ट्रेवल. मंदार ने कहा डी, दुर्गेश ने कहा डी, यस, वंदना ने कहा डी. लास्ट बॉल पर सिक्सर, इजी बॉल डाल दिया मैंने, लास्ट बॉल पर सिक्सर. चेतन ने कहा डी. ओके कम ऑन, लास्ट लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे गाइस, लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे. द गुलिवर्स ट्रेवल, जावेद जाफरी का मूवी भी आया था इसके ऊपर, जजंतरम ममंतरम. जजंतरम ममंतरम इज बेस्ड ऑन गुलिवर्स ट्रेवल स्टोरी. एंड डी इज द, माय फर्स्ट बुक वाज, आई थिंक सो इट वाज अली बाबा एंड 40 चोर. अली बाबा एंड 40 चोर का बुक था, इधर दैट या फिर सिंबाद, जाबान सिंबाज, दिस वाज द बुक. बट आई डू रिमेम्बर, हाँ चामुंडा चेतन, बट आई डू रिमेम्बर आई रेड बुक्स. फैंटम मैंने बहुत पढ़ी है बचपन में, चाचा चौधरी बहुत पढ़ी है, फिर आई हैव ऑल्सो रेड ही मैन के मैंने कॉमिक्स पढ़ी है. मार्वल, माई बिग ब्रदर हैड अ ह्यूज कलेक्शन ऑफ मार्वल्स, तो ही यूज टू नॉट गिव मी, बट मैं चुरा कर देख लेता था उसे.
एलिस इन वंडरलैंड, क्या बात है। तो आई हैव रेड, अच्छे अच्छे बुक्स पढ़े हैं मैंने। तो यस, चलो, सो दैट वाज ऑल फ्रॉम माय साइड फॉर टुडे गाइस। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा। ओके, प्लीज लाइक दिस वीडियो एंड ऑल्सो शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। डोंट फॉरगेट टू शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। आज शाम को 7 बजे मिलेंगे। ओके, 7 PM इन डेली जीके अपडेट्स। ओके, डेली जीके अपडेट में मिलेंगे 7 बजे इन माय स्पेशल क्लास। ओके, स्पेशल क्लास 7 PM डेली जीके अपडेट्स। ओके, डेली जीके अपडेट्स। चलो गाइस, सो हैव अ वेरी गुड डे अहेड। बिफोर वी पार्ट वेज, लेट मी जस्ट क्विकली टेल यू अबाउट द अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन। वैसे तो बहुत सारे सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, बट गाइज आई विल हाईली रिकमेंड यू टू गो फॉर द 1 ईयर सब्सक्रिप्शन प्लान दैट गोज फॉर 15,750 रुपीज ओनली। या फिर अगर आपको अपना प्रिपरेशन जल्दी शुरू करना है, फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर है आपके ग्रेजुएशन का, तो गो फॉर द 2 ईयर सब्सक्रिप्शन प्लान दैट गोज फॉर द 18,900 रुपीज ओनली। एंड डोंट फॉरगेट टू यूज दिस डिस्काउंट कोड जो आपको 10% डिस्काउंट दे देगा, रूसी। ओके, RUSHI, डू नॉट फॉरगेट। सो दीज आर सम अदर पॉपुलर कोर्सेस ऑन एन अकेडमी, सो नॉट ओनली यू, इवन योर फ्रेंड्स एंड फैमिली कैन बी बेनिफिटेड थ्रू इट। सो इफ एनीबडी इज प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज, फॉर बैंकिंग, फॉर रेलवेज, फॉर IIT, फॉर मेडिकल, सिंपली आस्क देम टू चेक आउट दिस अमेजिंग कोर्सेस ऑन एन अकेडमी। लास्ट बट नॉट द लीस्ट गाइज, प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आर यूट्यूब चैनल। प्लीज गाइज, प्लीज लाइक एंड शेयर। मैंने बहुत सारे वीडियोज बनाए हैं आपके लिए, पॉलिटी है, हिस्ट्री है, स्टैटिक GK, डायनेमिक GK, करंट अफेयर्स, पॉलिटिकल इश्यूज, सोशल इश्यूज, इकोनॉमिकल इश्यूज। प्लीज चेक देम आउट, लाइक द वीडियोज, शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू डोंट मिस एनी अपडेट। टेलीग्राम चैनल इज कैट फॉर MBA एंड माई पर्सनल टेलीग्राम चैनल इज अनअकैडमी _ ऋषिकेश काटे। ओके गाइज, तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर टुडेज डिस्कशन। वंदना, चेतन, नितेश, पूजा, मंदार, मानसी, वैदही, राहुल, दुर्गेश, एवरीबडी गाइस, एवरीबडी, सोहम, सब लोग, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग टुडेज सेशन। हैव अ वेरी गुड डे अहेड, लेट्स क्रैक इट। कल मिलते हैं टेस्ट सीरीज टेस्ट 6 के साथ, दैट इज इंपॉर्टेंट, अपॉइंटमेंट्स। ओके, कल अपॉइंटमेंट्स को लेकर आऊंगा आपके लिए। टिल देन हैव अ वेरी गुड डे अहेड, बाय बाय गाइज, हैव अ गुड डे।